सुप्रभात दोस्तों। मैं आज हिंदी के एक और पाठ जिसका नाम नौका विहार है, जिसको सुमित्रा नंदन पंत ने लिखा है, उसके बारे में आपसे बात करने के लिए आया हूँ। उस पाठ पर बात करने से पहले हम कुछ सुमित्रा नंदन पंत से संबंधित बातें हैं जिसके बारे में जान लें तो थोड़ा सा अच्छा रहेगा। सुमित्रा नंदन पंत की अगर हम बात कर लें तो सुमित्रा नंदन पंत जो है वो छायावादी कवियों में से एक थे। इनका जन्म 1900 ईस्वी में कुमायूं, जो कि आपके उत्तराखंड में उत्तरांचल में पड़ता है, उसके कौसानी नामक एक गांव में हुआ था। इनको ज्ञानपीठ और पद्म भूषण जैसे कई भारत के कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से भी नवाजा गया है। और अगर इनकी मौलिक रचनाओं की बात कर लें तो चिदंबरा और लोकायतन इनकी मौलिक रचनाएं थी, जो इन्हें एक हिंदी कवि के रूप में स्थापित करती हैं। और 1977 में इनकी मृत्यु हुई और तब तक इन्होंने हिंदी के सेवा में अपने जीवन का अमूल्य योगदान भी इन्होंने दिया था। इन्हीं की एक क्रिएशन है नौका विहार, जिसके बारे में हमें पढ़ना है, जो क्लास 12 में है भी। तो नौका विहार पढ़े उससे पहले कुछ पॉइंट है उसको जान लेते हैं कि नौका विहार जो है यह चांदनी रात में मीन्स एक बार सुमित्रा नंदन पंत अपने कुछ मित्र मंडली के साथ नाव से घूम रहे हैं और उस नाव से घूमने के दौरान प्रकृति की जो छटा, प्रकृति की जो मनोरम दृश्य वो देखते हैं, उसी का वर्णन उन्होंने इस कविता में, इस जो क्रिएशन है, इस जो कृति है, इसमें उन्होंने किया है। इसमें बस एक पॉइंट जो ध्यान देने वाली ये है कि इस प्रमुख कविता में उन्होंने गंगा का को पर्सनिफाइड किया है, मीन्स गंगा को एक व्यक्ति का रूप दिया है और उस व्यक्ति का रूप देने के साथ साथ उन्होंने गंगा की खूबसूरती, गंगा की बातों को उन्होंने वर्णन किया है। तो आइए देर न करते हुए हम नौका विहार, जैसे नाम से ही कंफर्म है कि नौका से वो घूम रहे थे, मीन्स नाव से वो घूम रहे थे, घूमने के दौरान जो भी वो खूबसूरत चीज देखते हैं उसका उन्होंने इस विशेष कविता में वर्णन किया है। स्निग्ध ज्योतिष्ना उज्ज्वल की शांत अर्थात शांत, स्निग्ध अर्थात स्निग्ध यानी चिकनी या तरल, ज्योतिष्ना अर्थात चांदनी उज्ज्वल की चारों ओर का जो वातावरण है उसमें शांत, स्निग्ध और उज्ज्वल चांदनी फैली हुई है। अपलक अनंत नीरव भूतल की अपलक अनंत, अनंत अर्थात आकाश, आकाश धरती की ओर, नीरव भूतल अर्थात शब्द रहित धरती की ओर टकटकी लगाए देख रहा है। अर्थात आकाश जो है वो टकटकी बांधे पृथ्वी को देख रहा है और पृथ्वी शांत और शब्द रहित है। सैकत सैया पर दुग्ध धवल, तबंगी गंगा ग्रीष्म विरल, लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल। सैकत सैया पर दुग्ध धवल कि बालू की सैया पर दुग्ध धवल अर्थात दूध जैसी सफेद, तबंगी गंगा, तबंगी अर्थात छरहरे बदन वाली गंगा। अब गंगा की तुलना इधर कवि ने स्त्री से की है। ग्रीष्म विरल, ग्रीष्म ऋतु में गंगा बहुत विरली है, अर्थात जो उसकी धारा है ऐसे प्रतीत हो रही कि जैसे बहुत मंद मंद प्रतीत हो रही है, यानी उथली धारा है। ग्रीष्म विरल लेटी है श्रांत क्लांत निश्चल, ऐसे लग रहा है कि जैसे गंगा उसी सफेद दुग्ध धवल बालू की सैया पर, जो ग्रीष्म ऋतु में जो गंगा बह रही है वो ऐसे गंगा प्रतीत हो रही जैसे बालू की सैया पर, सफेद बालू की सैया पर श्रांत, मुरझाई हुई और निश्चल, निश्चल लेटी हुई हो और अपनी थकान को मिटा रही हो, ऐसे गंगा प्रतीत हो रही। तापस वाला गंगा अर्थात तपस्विनी वाला जो गंगा है वो निर्मल सखी शशि मुख से दीपित मृदु करतल, लहरें उर पर कोमल कुंतल। अब गंगा ऐसे प्रतीत हो रही कि जैसे गंगा पर निर्मल शशि मुख से दीपित मृदु करतल, मृदु अर्थात कोमल और करतल अर्थात हथेली, शशि मुख से दीपित की चंद्रमा के प्रकाश से दीपित प्रकाशवान, कि अब उसमें जो चंद्रमा में जो जो चंद्रमा है, चंद्रमा की जो गंगा पर जो छवि बन रही है वो ऐसे प्रतीत हो रही कि जैसे गंगा, जैसे निर्मल गंगा, तपस्विनी बाला गंगा कि चंद्रमा के प्रतिबिंब को अर्थात चंद्रमा के मुख को चंद्रमा के प्रकाश से ही
प्रकाशित उस मुख को अपने हाथों में लिए हो। कि कवि कह रहा है कि चंद्रमा का प्रतिबिंब ऐसे प्रतीत हो रहा है कि जैसे गंगा चंद्रमा के प्रतिबिंब को चंद्रमा के ही प्रकाश से दीपित अर्थात प्रकाशित अपने कोमल हाथों में लिए हो, और लहरें उर पर कोमल कुंतल, और लहरें गंगा की वक्ष स्थल पर ऐसे प्रतीत हो रही जैसे बाल, कि उसके लहराते कोमल केश हो, उसके बाल हो, ऐसी प्रतीत हो रही। गोरे अंगों पर सिरह सिरह लहराता तार तरल सुंदर चंचल अंचल सा नीलांबर। कि गोरे अंगों पर सिरह सिरह, अब गंगा के गोरों अंगों पर सिरह सिरह यानी अर्थात कांपता हुआ, कि गंगा के हृदय पर, यही कहें कि अंगों पर, कि गोरे अंगों पर सिरह सिरह लहराता तार तरल सुंदर, कि तारों का जो समूह है उसकी छवि जो गंगा पर पड़ रही, कि जो तारों का जो समूह है, अर्थात ये कहें कि तारों से जड़ा हुआ जो नीला अंबर है, आकाश है, अंचल सा नीला अंबर, अर्थात नीले आकाश का जो आंचल है वो चंचल आंचल, चंचल अंचल सा नीला अंबर, वो गंगा के गोरे अंगों पर बार बार सिरह उठता है। अर्थात ये कहें कि जो तारा समूह है, जो नीले आकाश में जो तारे छिटके हुए हैं, उन तारों का समूह जब उनकी छवि गंगा में पड़ रही तो ऐसे लग रहा है कि जैसे वो तारों का समूह गंगा के गोरे अंगों को बार बार स्पर्श करके सिरह उठता हो। साड़ी की सिकुड़न सी जिस पर शशि की रेशमी विभा से भर, सिमटी है बर्तुल मृदुल है। और जो गंगा की लहरें हैं, मृदुल कोमल लहरें हैं, वे बर्तुल हैं, वे सिमटी हुई सी वर्तुल, कोमल वर्तुल अर्थात टेढ़ी लग रही हैं, और ऐसे लग रही हैं वे लहरें जैसे लहरों पर साड़ी की सी सिकुड़न सी पता चल रही। शशि की रेशमी विभा से भर, कि वे लहरें शशि की रेशमी अर्थात चमकदार, विभा अर्थात कांति से भरी हुई है। अर्थात गंगा में जो लहरें हैं वो चमकदार हैं और ऐसे प्रतीत हो रही कि जैसे साड़ी में कोई सिलवटें पड़ी हों। चांदनी रात का प्रथम पहर हम चले नाव लेकर सत्वर। अब कवि कहता है कि चांदनी रात का प्रथम पहर है, अर्थात चंद्रमा खिला है और पहला पहर है, कि कवि कहता है हम नाव को लेकर सत्वर अर्थात तेज चले। सिकता की सस्मित सीपी पर मोती की ज्योतिषना रही विचर। सिकता अर्थात रेत, रेत की सस्मित मुस्कान युक्त जो सीपी हैं, कि रेत में जो सीपी पड़ी हैं उस पर मोती की ज्योतिषना अर्थात मोती की चमक विचर रही, तैर रही। लो पालें चढ़ी उठा लंगर, कि नावें की पाले चढ़ गई और लंगर उठ गया, अर्थात नाव अब चल पड़ी। मृदु मंद मंद अर्थात कोमल, धीमे धीमे, मंथर मंथर बड़ी मस्तानी चाल से, लघु तरणी हंसनी सी सुंदर, तिर रही खोल पालों के पर। अब वे नावें ऐसे प्रतीत हो रही, वे छोटी नावें लघु तरणी जैसे सुंदर हंसनी, जैसे हंसनी बड़ी मस्तानी चाल में, मंथर गति से, बड़ी मस्त चाल में धीरे धीरे चलती हैं, अपने पालों के पर खोलकर ऐसे ही वो तैर रही। वे नावें भी उन्हीं हंसनियों की भांति तैर रही अर्थात तैर रही। निश्चल जल के सुचि दर्पण पर, सुचि अर्थात स्वच्छ, कि उस निश्चल जल के स्वच्छ दर्पण पर बिंबित हो रजत पुलिन निर्भर, दोहरे ऊंचे लगते क्षण भर। कि जो बिंबित अर्थात जो रजत पुलिन, चांदी जैसी जो पुलिन अर्थात किनारे हैं, निर्भर, दोहरे ऊंचे लगते क्षण भर, कि जो चांदी जैसी जो किनारे हैं वो गंगा की स्वच्छ अर्थात गंगा का जल इतना साफ है कि वो एक स्वच्छ दर्पण की भांति प्रतीत हो रहा है, जिसमें जो किनारे हैं उनका प्रतिबिंब पड़ रहा है, और वो प्रतिबिंब चूंकि गंगा में एक किनारा हो गया और दूसरा उसका प्रतिबिंब, तो दोनों दोहरे ऊंचे लगते हैं वे, अर्थात प्रतिबिंब का जो परिमाण है वो दुगना दिखाई देता है। काला कांकर का राजभवन सोया जल में निश्चिंत प्रमन, पलकों में वैभव स्वप्न सघन। कि अब जो काला कांकर का राजभवन है सोया जल में निश्चिंत, वो तो ऐसे प्रतीत हो रहा है कि जल में जैसे निश्चिंत सोया हो। प्रमन, पलकों में वैभव स्वप्न सघन, कि बिल्कुल शांत, प्रमन अर्थात शांत, और उसकी पलकों में ऐसे लग रहा है, ऐसे सोया हुआ लग रहा है, कि अर्थात जो काला कांकर राज भवन की जो
प्रतिबिंब है, उसका जो प्रतिबिंब वो गंगा में दिखाई दे रहा है। तो वो प्रतिबिंब ऐसे प्रतीत लग रहा है, ऐसे प्रतीत हो रहा है कि जैसे वो जो काला कांकर का राजभवन है सोया हुआ सा निश्चिंत प्रतीत हो रहा, प्रमन अर्थात शांत, और पलकों में वैभव स्वप्न सघन, कि अपनी पलकों में वैभव रूपी सघन सघन स्वप्न लिए हुए प्रतीत हो रहा है। नौका से उठती जल हिलोर, हिल पड़ते नभ की ओर छोर, कि कभी कहता है नौका से उठती जल हिलोर, कि जब नौका चलती है तो अब जल की हिलोरें उठती हैं, और हिल पड़ते नभ की ओर छोर। अब जो आकाश की जो छवि गंगा में पड़ रही, तो जब नाव चलती है तो उसकी लहरों से वो छवि भी हिलती है, तो ऐसे लगता है जैसे आकाश की जो छवि है वो उसके ओर छोर हिल जाते हो। हिल पड़ते नभ की ओर छोर, विस्फारित नयनों से निश्चल, कुछ खोज रहे चल तारक दल, ज्योतित कर नभ का अंतस्थल। कि अब जो विस्फारित अर्थात फटे हुए, फैले हुए, आंखें फाड़कर, विस्फारित नयनों से निश्चल, कुछ खोज रहे चल तारक दल अर्थात तारों का समूह, कि तारों के समूह की जो छवि चंद्रमा के जल में अर्थात गंगा के जल में जो पड़ रही है, जो छवि तारों की पड़ रही है, जो छवि गंगा में तारों की पड़ रही है, वो ऐसे प्रतीत हो रहे तारे कि जैसे फटे हुए नेत्रों से अर्थात आंखें फाड़कर कुछ खोज रहे हो, ज्योतित कर नभ का अंतस्थल, कि पूरे आकाश को अपने ही प्रकाश से प्रकाशित कर गंगा में कुछ खोज रहे हो। जिनके लघु दीपों को चंचल, अंचल की ओट किए अविरल, फिरती लहरें लुक छिप पल पल। अब लघु दीपों को चंचल, अब जो लहरें हैं, अब इन तारों रूपी लघु दीपों को छिपाए गंगा की चपल लहरें इधर उधर छिपती हुई से प्रतीत होती है। लुक छुप पल पल यानी छिपती लुक छिपी का खेल करती हुई प्रतीत होती है। अंचल की ओट किए अविरल, की निरंतर अपने आंचल की ओट किए हुए बार बार लुका छिपी का खेल करती हुई प्रतीत होती है। कि जो लहरें हैं, वो लहरें जो तारों की जो तारा रूपी जो लघु दीप है, उनको छिपाए हुए जो गंगा की लहरें हैं, वो इधर उधर छिपती हुई से प्रतीत हो रही। सामने शुक्र की छवि झलमल, पैरती परी सी जल में कल, रूप हरे कचों में ही ओझल। अब सामने ही शुक्र ग्रह की भी छवि पड़ रही है जो झिलमिला रही है, और पैरती परी सी जल में, और वो छवि अर्थात वो शुक्र ग्रह जल में परी सा तैरता हुआ प्रतीत हो रहा है। रूप हरे कचों में ही ओझल, जो गंगा की जो कचें अर्थात जो बाल हैं, जो बाल रूपी जो लहरें हैं, उनमें ही वो ओझल अर्थात बार बार छिप रहा है, ओझल अदृश्य होता हुआ प्रतीत हो रहा है। लहरों के घूंघट से छुक छुक, दसवीं का शशि निज तिर्यक मुख, दिखलाता मुग्धा सा रुक रुक। अब लहर गंगा की जो लहर रूपी जो घूंघट है, उस गंगा की लहर रूपी घूंघट में बार बार जो दसवीं का जो चंद्रमा है, वो अपना ही मुख, निज तिर्यक मुख, अपना जो टेढ़ा मुख है, तिरछा मुख, तिर्यक मुख अर्थात तिरछे मुख को गंगा की लहर रूपी घूंघट में छुक छुक करके बार बार अपने मुख को छिपा लेता है। मुग्धा सा रुक रुक, बड़ा मुग्ध होकर अपने मुख को बार बार छिपा लेता है गंगा की लहर रूपी आंचल में, घूंघट में। अब पहुंची चपला बीच धार, छिप गया चांदनी का कगार। कि जब चपला अर्थात नाव जब बीच धार में पहुंच गई, तो चांदनी का जो कगार है, जो किनारा है, वो छिप गया। दो बाहों से दूरस्थ तीर, धारा का कृश कोमल शरीर। कि गंगा चपला अर्थात नाव जब धारा के बीच में पहुंचती है, तो जो चांदी अर्थात चांदी जैसे रेतीला जो कगार है, वो छिप जाता है, अर्थात बीच में किनारे नहीं दिखते। दो बाहों से दूरस्थ तीर, धारा का कृश कोमल शरीर। अब ये किनारे दो बाहें से प्रतीत हो रहे जो बहुत दूर है, तीर अर्थात किनारे, वे दो बाहों से दूरस्थ तीर, धारा का कृश कोमल शरीर, आलिंगन करने को अधीर। और वे दोनों किनारे ऐसे प्रतीत हो रहे दो बाहों से, जो धारा के कृश अर्थात दुबले पतले शरीर को आलिंगन अर्थात गले लगाने के लिए बिल्कुल अधीर हो, व्याकुल हो।
अति दूर क्षितिज पर बिटप माल लगती भूरेखा सी अराल। अति दूर, अब बहुत दूर, क्षितिज पर, बिटप माल अर्थात बिटप अर्थात वृक्षों की जो पंक्ति है, माल है, वो लगती भ्रू रेखा सी अराल। भ्रू रेखा अर्थात भौं, अराल अर्थात टेढ़ी, कि टेढ़ी भौं सी प्रतीत हो रही, कि ऐसे लग रहा है जैसे दूर जो पेड़ लगे हैं उन पेड़ों के बीच में से जो आकाश दिखाई दे रहा है, वो ऐसे लग रहा है जैसे वो आकाश उन पेड़ों के बीच में से गंगा को झांक कर देख रहा हो। अपलक नभ नील नयन विशाल, कि ऐसे लग रहा है जैसे वो आकाश उन पेड़ों के जो पेड़ों में जो सांसें हैं उनमें अपनी तिरछी भौं करे। अपलक नील नभ नील नयन विशाल, अपनी बड़े बड़े नेत्रों से उन पेड़ों की सांसों से गंगा को देख रहा हो अपने बड़े नेत्रों से, ऐसे आकाश प्रतीत हो रहा है। माँ के उर पर शिशु सा समीप सोया, धारा में एक दीप, उर्मिल प्रवाह को कर प्रतीप। अब माँ की उर पर शिशु सा, जैसे एक बच्चा माँ की छाती से चिपटा हुआ होता है, समीप पास ही में, कभी कहते हैं कि पास ही में एक ऐसा दीप है, सोया धारा में एक दीप, कि धारा में एक ऐसा द्वीप है जो सोया हुआ प्रतीत हो रहा है। ठीक वैसे ही सोया हुआ प्रतीत हो रहा है कि जैसे एक बालक अपनी माँ से चिपका हुआ होता है। उर्मिल प्रवाह को कर प्रति, उर्मिल अर्थात लहरों के प्रवाह को उल्टा जिसने कर दिया। वह कौन बेहग क्या बिकल कोक, उड़ता हरने निज बिरह शोक। अब कभी कहता है एक जो पक्षी है जो उड़ रहा है वही, वह कौन बेहग, कि बेहग अर्थात पक्षी, ये पक्षी कौन है, क्या बिकल कोक, या क्या ये व्याकुल कोक है, उड़ता हरने निज बिरह शोक, छाया की कोकी को बिलोक, कि जो छाया की कोकी अर्थात चकवी को, क्या ये चकवा नाम का पक्षी है, कोक अर्थात चकवा, कि क्या विकल कोक अर्थात व्याकुल वो कोक है, अर्थात वो चकवा पक्षी है जो अपने शोक को अर्थात बिरह शोक, कि अपनी चकवी से बिछड़कर अपने शोक को दूर करने के लिए, जब अपनी छवि को गंगा में देखता है तो अपने शोक को दूर करने, बिरह शोक को दूर करने के लिए बार बार उसके पास उसको मिलने हेतु उड़ा जा रहा है, अर्थात अपनी विरह वेदना को मिटाने के लिए बार बार पानी की ओर दौड़ रहा है अपनी ही छवि को देखकर उसको आलिंगन करने के लिए। क्या ये बेकल कोक है, चकवा है। पतवार घुमा अब प्रतनुभार, अब पतवार घुमा, अब जब पतवार घूमी तो प्रतनुभार जो भार है वो हल्का हो गया, क्षीण हो गया। नौका घूमी विपरीत धार, कि नौका अब जो है वो विपरीत धार में पहुंच गई। पतवार घुमा अब प्रतनुभार, नौका घूमी विपरीत धार, डांडों के चल करतल पसार, कि अब कवि कहते हैं कि बीच धारा में पहुंचकर गंगा की अथाह जल में हमारी नौका का भार बहुत अधिक कम हो गया, अर्थात जब पानी अधिक होता है तो नाव का भार कम प्रतीत होता है, वैज्ञानिक सत्य है ऐसा। डांडों के चल करतल पसार, भर भर मुक्ताफल फिन अस्फार, कि डांडों के चल करतल पसार, की करतल अर्थात हाथ, कि डांडे की जो हथेली अब चल रही है, अर्थात जब डांडे चल रही हैं जो जिससे नाव हाँकी जाती है चलाई जाती है, जब वो डांडे चल रही हैं करतल पसार, जब डांडे अपने हाथों को पसार के चला रही अर्थात डांडे जब चलाई जा रही तो भर भर मुक्ताफल फिन अस्फार, तो ऐसे लग रहा है जैसे वे डांडे मुक्ताफल अर्थात मोतियों को भर भर के फेन निकाल रही हूँ, अर्थात बहुत अधिक फेन उत्पन्न हो रहा है, जो फेन है वो मोतियों सा प्रतीत हो रहा है। और बिखराती जल में तारहार, कि ऐसे लग रहा है जैसे तोड़ तोड़ के तारा रूपी हारों को बिखराती जा रही हूँ जल में। जब पानी डांडे चलती हैं तो बहुत सारा फेन उत्पन्न होता है, झाग उत्पन्न होता है, तो वो झाग मोतियों सा प्रतीत हो रहा है, ऐसे लग रहा है जैसे तारा रूपी हार को तोड़कर ये मोती बिखराए जा रहे हैं। चांदी के सांपों सी रलमल, नाचती रश्मियां जल में चल, रेखाओं सी खिंच तरल सरल। अब जब आगे जो
डाने चल रही हैं, तो चांदी के सांपों सी रलमल, कि जो लहरें हैं वो चांदी जैसे सांपों जैसी लग रही है, जैसे चांदी के सांप हो, चांदी के सांप जैसी लग रही, प्रतीत हो रही। और नाचती रश्मियां जल में चल, और जो रश्मियां हैं, जो ज्योति है, अर्थात जो चंद्रमा की जो रोशनी पड़ रही है, वो जल में नाचती हुई सी प्रतीत हो रही, और रेखाओं सी खिंच तरल सरल, और सरल रेखाओं सी खिंची हुई प्रतीत हो रही वो रश्मियां। लहरों की लतिकाओं में खिल सौ सौ शशि, सौ सौ उड झिलमिल, फूले फैले जल में फेनिल। कि अब लहरों की लतिकाओं में खिल, अब लहर रूपी लताओं में जो तारे हैं फूलों से खिल रहे, उस एक एक तारा सौ सौ शशि, अर्थात एक एक जो चंद्रमा है वो सौ सौ चंद्रमा के समान प्रतीत हो, और सौ सौ उड्डगण झिलमिल, और सौ सौ तारे, एक एक तारा सौ सौ तारों के समान झिलमिला रहा है। और फैले फूले जल में फेनिल, कि फेन के रूप में पूरे जल में फैले हुए से ये प्रतीत हो रहे सब, कि पूरे जल में जो लहरों, अब जो लहरें और झागों से झिलमिलाता चंद्रमा सौ सौ चंद्रमा के समान लग रहा है, एक एक तारा सौ सौ तारे बनकर सुशोभित हो रहे हैं, और लहरें की जो बेलें हैं वो फूल फल रही हैं, ऐसे लग रहा है ये लहर रूपी बेलें फल फूल उठी हुई। फैले फूले जल में फेने, कि फेन जो है वो फैल फूल रहा है। अब उथला सरिता का प्रवाह, लग्गी से ले ले सहज थाय, हम बढ़े घाट को सहोत्साह। कि अब कभी कहते हैं उथला सरिता का प्रवाह, अब नदी का प्रवाह थोड़ा उथला हो गया, अर्थात जो नाव है वो किनारे लगने लगी। लग्गी से ले ले सहज थाय, और लग्गी से अर्थात बांस, लग्गी का अर्थात तो ऐसा बांस जिसको पानी में डालकर यह अनुमान लगाया जाता है कि गहराई कितनी बची, कि उससे थाय ली जा रही पानी की, कि पानी में बचा कितना है। हम बड़े घाट को सहोत्साह, कि बड़े उत्साह के साथ हम घाट की ओर बढ़े, कवि ऐसा कह रहे हैं। ज्यो ज्यो लगती नाव पार, उर में आलोकित सत विचार, कि ज्यो ज्यो अब नाव पार लगती है, यानी किनारे की ओर आती है, तो और अर्थात हृदय में हजारों सत विचार, यानी सैकड़ों विचार हृदय में उठने लगते हैं। इस धारा साही जग का क्रम, शाश्वत इस जीवन का उद्गम, शाश्वत है गति शाश्वत संगम। कि जो इस धारा साही, जो जल की जो धारा है, ऐसा ही तो जीवन का भी क्रम है, और शाश्वत है जीवन का उद्गम, कि जीवन का जो उद्गम है वो भी शाश्वत है, हमेशा से है। धारा की तरह जैसे धारा बहती है वैसी जीवन का उद्गम भी शाश्वत है, और शाश्वत है गति, अर्थात जीवन की जो गति है धारा के समान, वो भी शाश्वत है। और शाश्वत संगम, और जीवन में मिलना जुलना, ये भी सब शाश्वत है। शाश्वत नव का नीला विकास, अब जो शाश्वत नव का नीला विकास, अर्थात नीला जो आकाश का विस्तार, ये भी शाश्वत है। शाश्वत शशि का हसत राज, और चंद्रमा का जो शाश्वत शशि का यह रजत हास, जो चांदी जैसी जो चंद्रमा की जो हंसी है, ये भी शाश्वत है। शाश्वत लघु लहरों का विलास, अब जो लहरें हैं इनका जो विलास है, इनका जो ऐश्वर्य है, वो भी निरंतर है। हे जग जीवन के कर्णधार, अर्थात जग जीवन को पार ले जाने वाले कर्णधार, अर्थात नाविक यानी ईश्वर। चिर जन्म मरण के आर पार, शाश्वत जीवन नौका विहार, कि कभी अब भावना में डूब गया है, वो कह रहा है कि ये संसार की जीवन रूपी नौका को चलाने वाले ईश्वर, कि जन्म के पश्चात मृत्यु और मृत्यु पश्चात जन्म, अर्थात हमेशा जन्म मरण के आर पार, कि आप तो हमेशा जन्म और मरण के आर पार हो। शाश्वत जीवन नौका विहार, कि जीवन शाश्वत है नौका विहार की तरह, कि इसमें आना जाना तो लगा ही रहता है, तो अर्थात ये भी निरंतर चलता रहता है। इसी प्रकार जीवन रूपी नौका का विहार भी निरंतर चलता रहता है। इस प्रकार की भावनाओं में डूबा हुआ कवि कहता है कि मैं भूल गया अस्तित्व ज्ञान, कि मैं अपने ही ज्ञान भूल गया, जीवन का यह शाश्वत प्रमाण करता मुझको अमृत दान, कि मैं अपने ही ज्ञान भूल गया कि जीवन की जो शाश्वतता का जो जल धारा रूपी यह जो प्रमाण है, यही तो मुझे अमृत प्रदान कर रहा है, और मैं इसे ही भूल गया। अर्थात
मैं इन विचारों में इतना चिंतनशील होकर भी इन विचारों में इतना डूब गया कि मैं अपने आप को भूल गया। तो इस प्रकार से ये कविता समाप्त होती है।